बहुत सारे पेशेंट्स पूछते हैं फीटल डॉपलर क्या है। फीटल डॉपलर अल्ट्रासाउंड की प्रॉपर्टी डॉपलर इफेक्ट पर बेस्ड है। इस प्रॉपर्टी के थ्रू हम ब्लड वेसल्स में फ्लो होने वाले ब्लड की वेलोसिटी को डिटेक्ट करते हैं। फीटल डॉपलर का यूज हम बच्चे के हार्ट को डिटेल इवैल्यूएशन के लिए करते हैं। सेकेंडली, बच्चे के जाने वाले ब्लड को, यूट्रस को जाने वाले और प्लासेंटा को जाने वाले ब्लड फ्लो को असेस करने के लिए यूज करते हैं। किसी भी एट रिस्क प्रेगनेंसी को आइडेंटिफाई करने के लिए यूज करते हैं। किसी हाई रिस्क प्रेगनेंसी के मैनेजमेंट में, जैसे जिनको शुगर है, बीपी है, नेगेटिव ब्लड ग्रुप है, ट्विंस है, या बच्चे में ग्रोथ इश्यूज आ रहे हैं, उनके मैनेजमेंट के लिए यूज करते हैं। या किसी प्रेगनेंसी में डिलीवरी प्लान करने के लिए, स्पेशली जहाँ बच्चे में ग्रोथ रेस्ट्रिक्शन है, उनको हेल्प करते हैं। डॉपलर प्रेगनेंसी में कम्प्लीटली सेफ है।